अच्छा जी, मैंने कहा चले कर लेते हैं आपके सामने थोड़ी शेप्स मेकिंग। 2 टेक्सचर्स की कर जाते हैं, एक की सुबह आके करेंगे, स्क्रीन्स की कर जाते हैं क्योंकि धूप काफ़ी अच्छी और तेज़ निकल रही है। चलो बंदा शेप्स बना देता है। ठीक है, कैमरे का एंगल थोड़ा मैं सेट कर लूँ। पानी डाल लेते हैं। पानी अच्छा खासा लेती है शेप्स। ये मेरे काफ़ी वेस्ट वाला टेक्चर है ये भी। मेरा तो कर मैं कैमरा उधर सामने रखूं ताकि मैं शेप मेकिंग करूं तो आपको नज़र आए। क्या ख्याल है? ऐसा शायद मेरी बाजू ही आती रहेगी। ये टेक्सचर थोड़ा ज़्यादा है ना, इसलिए मुझे समझ नहीं आती होती इस टेक्सचर की। थोड़ा ज़्यादा होने की वजह से ना मुझे इस टेक्सचर की बहुत समझ नहीं आती कि मैं इसका क्या करूँ। मैं ना रखती हूँ कैमरे को इस तरफ जहाँ से मैं सफाई कर रही हूँ, फिर इंशाल्लाह हम करते हैं शेप मेकिंग। मैं इसको मिक्स कर लूँ फिर मिलती हूँ आपसे। तो साथ साथ आप देखें, मुझे कह रहे हैं चीज़ फ्लावर की। निकालती हूँ। अल्लाह के प्यारे प्यारे फ्लावर्स निकल आए ना, मुझे फ्लावर्स बहुत पसंद है। बिस्मिल्लाह। ये ना ज़रा टपक के मान डालना पड़ता है ना, इसलिए मैं ज़मीन पर डाल रही हूँ, वरना वो स्लैब के ऊपर डालो ना तो इसका वो हो जाता है, दूसरी शेप्स भी टूट जाती है। ये देखें, ये ना अभी पानी नहीं है।
बस ये शेप्स बना के आपको मैं सारी शेप्स बना के मिलूँगी। तो लास्ट शेप है जो आप देख लें, ठीक है जी। अच्छा जी, ये देखें जी, ये की मैंने सारी शेप्स मेकिंग। और ये एंड में मैंने एक ओल शेप बना दी, इसको पूरा कोट कर दिया चिप्स से। अब करेंगे ये वाली शेप्स मेकिंग। चलो जी, इसकी शेप्स मेकिंग। चलो कि पानी ले आऊँ और ओहो, मैंने सारी मिक्सिंग कर ली तो आपने तो देखा ही नहीं मेरा। कैमरा ही ऑफ था, अब मैंने देखा कि कैमरा ऑफ है। मुझे अपना ये टेक्सचर येलो बहुत पसंद है। जो खुशबू इसकी है पहले दिन जैसी, आज तक इसकी खुशबू नहीं ख़राब, वैसे ही इसकी औसम खुशबू। उफ, मज़ा आ गया। रोज़े की हालत में हम ऐसी भी खुशबू ले सकते हैं। रोज़े में हम रोज़े का ये तनाम हो सकता है समझ। और इसे आप इसका मज़ा लें। फिर मैं इसको भरपूर तरीके से मिक्स करके आपसे मिलूँगी। ये स्लैब्स चौरस अच्छी निकलेंगी। काफ़ी अच्छी निकलेगी। अच्छा जी, ये की मैंने ये शेप्स मेकिंग, एक की मैंने ये शेप मेकिंग, ये करूँगी सुबह। ओके, अल्लाह हाफ़िज़। सबने लाइक करना, सब्सक्राइब करना है, चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और दुआओं में याद रखें। सबने दुआओं में याद रखना। ओके, मान अल्लाह हाफ़िज़।